चलो देखते हैं कि आपका दिमाग चीजों को कितना याद रख सकता है। आप इन फोटोज को ध्यान से देख लो। अगर आप इन फोटोज को भूल गए तो आपकी मेमोरी गई काम से। तो सबसे पहले बताओ, आपने कौन सा वाला स्पिनर देखा था? नाइस, पहला सही आंसर देने वाले लाइक करें। अब आपको बताना है कि आपने इन चारों में से कौन सी वाली टोपी देखी थी जिसे दूसरा वाला भी याद रहा। वह सब्सक्राइब का बटन दबाकर वोट करेंगे। फाइनल हार्ड है। इतनी देर में तो आप भूल गए होंगे कौन सा स्पाइडरमैन देखा था। जिसे याद रहा वह कमेंट में लिखकर बताएं।